हेलो एवरीवन। वर्तमान गोटे जदि आम देखा आपने ये देखिथे ये कौन ये हूँ आटलांटिक ओशन रे गोटे बढ़ुवा बहुत बड़ गोटे दल आम कह पूरा आटलांटिक ओशन रे जदि आम कह ईस्टर्न आटलांटिक ओशन बा इक्वेटर आड़ को दैट मीन्स आम कह यूएस रदि आम कह जो ईस्टर्न कोस्ट आरंभ करी दैट मीन्स कारिबियन सी ठू नहीं कि पूरा आफ्रिका आड़ को माड़ी चलुची गोटे बहुत बड़ दल आम कह एंड खास करी वर्तमान जो पिक्चर मु देखी ये हूँ यूकाटांग पेनिनसुला मेक्सिकोर हालत सेठी बहुत सारा टन्स हजार हजार टन रो वीड आसिक सब समुद्र कूल लगुच द्वारा कौन लोक आम कह जमी जीवा आसवा फिशिंग करने कथा नियंतु टूरिज्म कथा नियंतु ये सब ऑब्स्ट्रक्शन हो रीजन आम कह नार रीजन कौन आपको आम कौन कहूँ जो एते सारा वीड्स आप देखिए आटलांटिक ओशन आपको कहुए द ग्रेट सार्गासम आपको कौन कहुए द ग्रेट सार्गासम आपको कौन कहुए द मासिव सार्गासम ब्लूम्स आम कहीपर दिस इज कॉल्ड एज सार्गासम अर्थात आटलांटिक ओशन रे जो एते बड़ वीड बा एते बड़ दल जोटा कि भासुची पूरा धीरे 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 से तार आम कह दैट मीन्स द एरिया इज स्प्रेडिंग आउट दिस massive weed in the Atlantic Ocean is what this is the sargassum. This is what nothing less than the sargassum and aqua में कौन कहते हैं sargassum. This massive sargassum blooms sweeping across the Caribbean Sea and Atlantic Ocean fueled by a powerful nutrient partnership. कौन कहते nutrient partnership. तुमको सारी किसी बुझा पड़ला नहीं nutrient partnership किसी बुझा पड़ला नहीं ये जो सार्गासम जो डेभलप होची ये काफी दिन है आटलांटिक ओशन रे डेभलप होची वर्तमान गोटे रिसर्च रु जना पड़ी जो रिसर्च मु आपन मन को कहबी ये रिसर्च कोठु आसी ये जो रिसर्च आसी दैट इज जियो साइंस गोटे नेचर जोटे कि हमर रिसेंट पब्लिकेशन नेचर जियो साइंस रे रिसर्चर्स माने पब्लिश करंती गोटे नुवा तथ्य आम कहबा गोटे नुवा डेटा कहबा गोटे नुवा आइडिया कथा कहबा कि व्हाई एंड हाउ दिस सार्गासम इज बूमिंग अक्रॉस द आटलांटिक ओशन ता पूर्वर जदि कहबा सेतरे थिला गोटे ओल्ड थियोरीज कौन कहे कि दिस ओल्ड थियोरीज जदि कहती कि ये जो अटलांटिक ओशन रही द ओल्ड थियोरी सेज कि जो अफ्रिका रे जो दैट मीन्स डेजर्ट अच्छी एठू डस्ट सब आसिकी अटलांटिक ओशन ताली ये सार्गासम कथा में डिस्कस करूचे कोठी फॉर्मेशन होची टिके देखाई दिए ये सार्गासम एग्जैक्टली कोठी देखा जाउची कोठी ये सार्गासम पूरा ये रीजन रे हम कहबा ये रीजन रे पूरा ये सार्गासम डोमिनेट करके रखुची ये रीजन रे हम कहबा सार्गासम जोटा मु देखौथली ये रीजन रे आगुर गोटे थियोरी थिला कि आमे दैट मीन साइंटिस्ट माने कहउथले ये जो सार्गासम एठी डेवलप होची द ग्रेट अटलांटिक ओशन वीड जोटा ये एठी रहिछि हमरो सहारा डेजर्ट एंड सहारा डेजर्ट रो डस्ट पार्टिकल्स आसीबा द्वारा होची बोली कुहा जाउथला आगुर कुहा जाउथला कि द डस्ट दैट मीन्स सहारा रीजन रो जो डस्ट आसुची जो पार्टिकल्स आसुची माइक्रो दैट मीन्स हमें कहबा बट पार्टिकल्स दैट इज फ्यूलिंग द सार्गासम्स हमें कहबा इन द अटलांटिक ओशन दिस इज द ओल्ड स्कूल व्यूज थिला ओल्ड स्कूल रो व्यूज थिला जोटा मु आपन को देखेबी ताहले ओल्ड स्कूल कौन कहूँ आम देखा ये मुझे देखेबी आपण मानकू जो ओल्ड स्कूल कौन कहूँ कि आम देखा एक मिनिट ट्राई करी देखापी ठीक अच्छे आम देखा ओल्ड स्कूल अच्छी मुझे देखेबी जहाँ भी हो ताले बर्तमान कहुची कि जो फॉस्फरस फ्यूएल्ड टू द सरफेस बाय द इक्वेटोरियल अपवेलिंग तो बर्तमान कौन होची ताली यार ग्रोथ कहीं अधिक होची ना जो फॉस्फरस जोटा हमर इक्वेटर जोटा अपवेलिंग होची वाटरटा कौन होची अपवेलिंग होची व्हाई बिकॉज ऑफ द स्ट्रांग विंड द्वारा जो अपवेलिंग होची से अपवेलिंग द्वारा जो फॉस्फरस टा कौन होची सरफेस को आसीबा द्वारा नाइट्रोजन सप्लाइड बाय द साइनोबैक्टीरिया लिविंग डायरेक्टली इनटू द व्हाट हम कहबा ड्रिफ्टिंग एल्गी राइट ता द्वारा कौन होची जो नाइट्रोजन टा आसुची साइनोबैक्टीरिया एटमॉस्फेयर कौन करूची आउ किछि दैट मींस ए जो फॉस्फरस आसुची नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर से फिक्सेशन कला परे बूम करूची से कौन करूची बूम करूची दैट मींस जो कोरल कोर्स रोची दैट रिवेल्स दैट मींस एमन को रिवेल कहबा दैट दिस न्यूट्रिएंट इंजन हैज इंटेंसिफाइड पास्ट डेकेड्स रे तले आगुरु कोन कहउथला किए कहते कि आमाजन फॉरेस्ट बहुत सारा आम कहबा ऑर्गेनिक कंपाउंड वेदरिंग इरोजन होगी आसूची बा आम कहबा जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस आमाजन रु वेदरिंग इरोजन होगी आसिकी सब न्यूट्रिएंट पड़ुची अटलांटिक ओशन रे ता द्वारा सार्गासम बढ़ी बढ़ी जाउची किए कहउथला डेजर्ट रो डस्ट आसिकी पड़ुची दैट इज व्हाई द सार्गासम इज बट
that is the increasing. Now the theory is showing that this is all these are not correct. The correct thing is that the phosphorus which is fueled by the upwelling of water through the strong wind, and that is fueling. And because, and apart from that, the symbiotic relation between, I would say, that is but sargassum and algae, that is also one of the reason. So this core reveals that the corals that is reveals this nutrient engine has intensified over the past decades, that are perfectly matching the sorts of sargassums since 2011 to बढ़ी जाइछि. By ruling the old school theory jota kuhajatla involving Saharan dust and river runoff from the Amazon Congo, their research now uncovered the climate driven process that shapes when and where these colossal seaweed meets forms. I means now the old school जोटा थिला से माने कहूथिले कि देखो रन ऑफ जो रिवर रन ऑफ कथा नहीं and because of the Saharan dust that is increasing, but the new research uncovered the climate driven process. The what climate driven process? The upwelling process, the nitrogen fixation from the atmosphere. If atmosphere nitrogen body jiwo ताकू से direct fixation करके cyanobacteria ताकू propel करूची growth करिबारे help करूची, that is the main reason. And now this upwelling of water in these regions, because samaste jedi jo mane geography padhithibo, that is Ekman spiral, that Ekman spiral and upwelling of what, that is the water from the below that supplies the what phosphorus to the surface of the water, and the cyanobacteria fixes the nitrogen from the atmosphere. That is the main reason for the growth of this massive weed in the Atlantic Ocean since 2011. Since 2011. Now, recent publication jota geoscience kochi, the researcher described the strong wind driven upwelling near the equator that I have said. Phosphorus reaches deep water surface ko asuchi transported northward due to the and towards the Caribbean region. Now, from the below, the nutrient driven water which is coming to the surface, from the surface through the North Atlantic what warm current that will comes towards the Caribbean region, that will comes towards the USA, eastern part of USA, and SETI say increase the phosphorus and benefited the cyanobacteria that lives on the surface of the brown algae, of the what brown algae. तादर कौन this microscopic organism जोटा रही जो cyanobacteria से atmosphere nitrogen को fixation करिवो, convert into the form of sargassums can use. So that gote forms into a forms that sargassum use करि परिवो, तातर sargassums र बढ़ी बढ़ी जाउची, जाको हमें कोचे nitrogen fixation commonly cyanobacteria करि थाए, तातर colonize होउची बस sargassums area बढ़ी बढ़ी जाउची, and forming a partnership कहा से तो करूची से algae से तो provides with an extra nitrogen resource मध्य दउची, source मध्य जाउची काकू corals को, काकू हमें कहिबा algae को, काकू algae की हमें कहिबा. Now, according to this study, Kochi, this symbiosis offers the sargassums a competitively advantage over the algae in the equators, and that is where Atlantic helps. That means Atlantic, equatorial Atlantics helps to explain the that is the what changes in the sargassum abundant recorded in the past year, and सेथिपे जदि हम इक्वेटोरियल अटलांटिक रीजन रे sargassum बढ़ी बढ़ी जाउची, जो इक्वेटर पाखापाखि हम कहबा sargassum बढ़ी बढ़ी जाउची, ताले यार इंपैक्ट कोन हबो, एते बड़ दल जदि ओशन रे भासिबो समुद्र मझी रे पूरा, इंपैक्ट कोन हबो, marine ecosystem will be degraded, sea grass begra meadows corals reef ए सब खत्म हबार चांसेस अछि, ऑक्सीजन डिप्लेशन हबो, ता द्वारा BOD बढ़िबो, हाइपोक्सिया मध्ये देखा जिवो, dead zone ocean may have the dead zone marines that would be leading to the massive death of the fish and the marine organism. That would be what coastal Atlantic, what that is the alteration, decaying the biomass, change in the beach sedimentation compositions. The coastal erosion may happen and can contaminate the groundwater as well. Diseases may spread to the oceans, and the One Health concept, as I said, the diseases from the ocean to the land, land to the what everywhere diseases may also spread. Habitat disruption will be there because of accumulation in the beaches and all this region. Turtle fottle jar rechi, the nesting of the turtle would be difficult. The fish man को breathe करिबा difficult sabo. Pollutant accumulation in the sargassum absorb heavy metals, especially arsenic, that may lead to the what potentially food chain, what I would say pollutant may enter into the food chains,
that will accumulate by accumulation and by magnification may happens. This is environmental. Apart from that, I would say human health and toxic gas and emission that may challenge the human health and release of the toxic gas and emission मध्य से release करी पारे. जदि हमें कहवा जो थरे कि हमें कोचे हाइड्रोजन सल्फाइड ही पारे, स्मेल्स लाइक रॉटन एग्स जेमते के अमोनिया कथा नहीं जो ये सब मध्य कहबे तो हाइड्रोजन सल्फाइड मध्य हमें कहि परिबा. हेल्थ इश्यू मध्य काफी हेई पारे हमें कहबे इथरे तो इरिटेशन सही पारे, पैथोजेन सही पारे, तो हेल्थ इश्यूज मध्य काफी रहिछि. सेही भले हमें कह टूरिज्म डिक्लाइन हे जो, फिश प्रोडक्शन कमी जिवो, क्लीन अप कॉस्ट कोस्टल रीजन बढ़ी जिवो, टूरिज्म टूरिस्ट माने जिबे नाही, इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हेई पारे एंड पॉलिसी मध्य ताकू नहीं कि इंटरनेशनल एरेना रे डिस्प्यूट भी हेई पारे. so that number of state number of countries coordination हबा दरकार. याको गोटे बड़ चैलेंज, ये गोटे ग्लोबल चैलेंज मध्ये हेई पारे. पूरा यूरोप एंड आफ्रिका कंट्रीज मान को भीतर गोटे मतलब आमे कहबा गोटे टेंशन मध्ये पैदा करी पारे. सो वी नीड टू टैकल दिस, आको टैकल करिया पड़िबो. आप solution, we need to find out the solution for this sargassum, otherwise that will lead to potential decrease of the biodiversity of the Atlantic Ocean, the fertility of the Atlantic Ocean, the obstruction of the navigation and the water quality will also damage हम कहबा and coastal economy को मध्य damage करी पारे. राइट, बट हाँ ये प्रॉब्लम रो प्रोस्पेक्टिव मते हे प्रे थ्रू आमे ये वीड को यूज करी बायोफ्यूल्स करि परिबो. आको आमे फोडर हिसाब रे यूज करि परिबो. आको आमे फ्यूल अनुसार यूज आको आमे आको व्हाट आमे बायो फर्टिलाइजर हिसाब रे भी यूज मध्य करि परिबा जदि अपोजिट साइड मुआर कहबे. राइट, तो ये गोटे छोटो लेक्चर थिला आपन मान को पई सार्गासम ऊपर. जदि वीडियो टी आपन मान को भल लागि तो निहाती कमेंट करिवे, लाइक करिवे, सजेशन देबे, सब्सक्राइब करिवे एंड हां शेयर करिवे मध्य. थैंक यू एवरीवन.